अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हॉरर स्टोरीज विद हैदर में आपका खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की हॉरर स्टोरी की तरफ, जिसका उन्वान है आसिब। मीसा के रोने में शिद्दत आने लगी। सामने बैठी लड़की का चेहरा बदलने लगा। देखते ही देखते लड़की भयानक होती चली गई। मीसा तेजी से लड़खड़ाकर कांपती टांगों के साथ भागती दरवाजा पीटने लगी। खोलो, बचाओ मुझे, वो मुझे मार देगी। मीसा की आवाज फट रही थी। दरवाजा पीट पीट इसके हाथ सुर्ख हो चुके थे। जब कान के करीब सरगोशी सुनकर इसके रोंगटे खड़े हो गए। मैं तुम्हें साथ ले जाऊंगा। भारी खौफनाक सरगोशी हुई। मीसा गिरती इससे पहले ही दरवाजा खोलकर किन्ना बेगम अंदर आते किसी चील की तरह इसके ऊपर हमला कर बैठी। किन्ना बेगम अंदर आते ही लगातार इसके चेहरे पर अपने भारी हाथ से थप्पड़ों की बारिश कर रही थी। मीसा, जिसकी जान वैसे ही लड़की को देखकर आधी हो गई थी, अचानक ही भारी हाथ पड़ने से खुद को बचा नहीं पा रही थी। मर्ता बेगम रोती हुई इसे बचाने बढ़ी। मत मारें, छोड़ दें, प्लीज छोड़ दें। मर्ता बेगम बचाते हुए रो रो कर कह रही थी, जबकि करना बेगम एक ही बात दोहरा रही थी, मेरी बेटी को मार दिया इस पागल ने। करना बेगम ने इसके बालों को अपनी सख्त गिरफ्त में जकड़ा और कमरे से इसी तरफ घसीट कर बाहर लेकर जाने लगी। एक कोहराम बरपा हुआ। घर में मीसा तकलीफ से चीख रही थी। मर्ता बेगम अपनी नाजुक सी बेटी को बचाने में लगी हुई थी। यकदम ही सैफ साहब अंदर दाखिल हुए। सामने का मंजर देखकर जल्दी से आगे बढ़कर छुड़वाया। मीसा तड़प कर रो रही थी, मेरी बेटी को मार दिया इस बज़ात ने, क्या बिगाड़ा था इसने तेरा। करना बेगम गम और गुस्से से चीख रही थी। मीसा बुरी तरह रोटी अपने बाप के पीछे छिप गई, जो बेबस थे, क्योंकि मीसा को खुद सब ने अपनी आंखों से पागलों की तरह साथ को मारते देखा था। मर्ता बेगम का दिल फटने को आ गया। मीसा की हालत देखकर, जिसे कभी हाथ तक नहीं लगाया था, जिसकी ये हालत थी, होंठ फटे, गाल और पेशानी सूजी हुई थी। क्यों, क्या मीसा, ऐसी क्या बात हुई थी, बताओ। मर्ता बेगम ने झंझोड़ते हुए कहा, जो कुछ भी नहीं समझ पा रही थी। अचानक मीसा पर कपाहट तारी हुई। किरना बेगम के तड़प तड़प के रोने में कह के गूंजने लगे। मर्ता बेगम के साथ सैफ साहब भी अपनी बेटी को देखने लगे, जो इतना पिटने के बाद कहका लगा रही थी। किरना बेगम भी अपना रोना भूल कर इसे खौफ से देखने लगी। रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी दौड़ गई। कहके लगाते लगाते मीसा तेजी से कमरे की तरफ भागी। मीसा, सैफ साहब धाड़ कर पीछे भागे। अंदर का मंजर देखकर साकित हो गए। मीसा स्टडी टेबल से लैंप उठाकर तारों को दांतों से काट रही थी। ये पागल हो गई है सैफ। मर्ता बेगम खौफ से बोली, जो अब तार काटकर हर चीज को कहका लगाकर जमीन बोस कर रही थी। मार दिया इसे मैंने, हा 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 हा, मार दिया। कहका लगाने के साथ मीसा जोर जोर से बोल रही थी। दोनों दरवाजों के पास खड़े दोनों बरसती आंखों से अपनी 17 साला बेटी को देख रहे थे। मर्ता बेगम का तो दिमाग ही सुन हो चुका था। मीसा की हरकतें काफी पुरअसरार हो रही थी। काश वो पहले ही अपने शोहर से इस बारे में बात कर लेती तो शायद आज ऐसा न होता। मर्ता बेगम रोते हुए सैफ साहब के बाजू को थामकर आंखें मलने लगी, जो अपनी बेटी कम एक पागल को देख रही थी। साथ का जनाजा घर आ चुका था। जवान मर्द पर हर आंख अश्क से लबरेज थी। किरना बेगम, जो अपनी बेटी को दुल्हन के रूप में देखना चाहती थी, सफेद कफन में देखकर थाड़े मार मार कर सीना कोपी कर रही थी, जबकि मर्ता बेगम भी साथ को देखकर जिद खो बैठी। दूसरी तरफ मीसा जमीन पर बच्चों की तरह लेटी छत पर नजरें मरकूज किए हुए थे, कभी हंसती कभी घूरती। यकदम कमरे में खून की बू आने लगी। मीसा ने आहिस्तगी से सर घुमाकर कमरे के कोने में देखा, जहां वही अधेड़ उम्र आदमी बैठा तेज तेज कुछ पढ़ रहा था। मीसा इसके हिलते होंठों पर नजरें मरकूज किए देखती रही, जब कमरे में भारी कदमों की धमक सुनाई देने लगी। मीसा दर्द से कर्राह कर अपने हवस में आती अपने इर्द देखकर खौफ से चिल्लाने लगी। टांगों से जैसे जान निकलने लगी। जब खून की बूंद आकर इसके चेहरे पर गिरी, आदमी की बिनबिनाहट कानों में तेज होती चली गई।
मीसा जुबान को हरकत देने की कोशिश करने लगी। जब यूं महसूस हुआ मुंह में जुबान नहीं है। हाथ उठाकर देखना चाहा, जब हाथों को सुन पाया। साथ को तदफीन के लिए ले जाया गया। किरना बेगम को आस पड़ोस की औरतें संभाल रही थीं। तदफीन के बाद घर आए जब किरना बेगम ने अपनी बेटी के मुजरिम को पुलिस के हवाले करने को कहा। जो कुछ हुआ अच्छा नहीं हुआ। मुझे लगता है मीसा बीमार है, वरना वो ये सब कभी नहीं करती। बीमार? मेरी बेटी को बेरहमी से मार दिया और तुम कह रहे हो वो बीमार है? माफ करना, लेकिन मीसा ने जो किया है इसे सजा जरूर मिलेगी, चाहे वो बीमार हो या पागल। सैफ साहब की बात सुनकर असद साहब गुस्से में बोलते कॉल करने लगे। मर्ता बेगम ज़ारो कतार फर्श पर बैठी रोने लगी। मीसा, ये क्या कर दिया, ये क्या कर दिया? मर्ता बेगम सर पीट रही थी। लाउंज में ही सब खड़े थे। धाड़ से मीसा के कमरे का दरवाजा खुला। सब ने घबरा कर दरवाजे की तरफ देखा, जो दोबारा बंद हो चुका था। दरवाजे के नीचे से खून बहते हुए निकल रहा था। मीसा, सैफ, मीसा! मर्ता बेगम चीख कर बोलती हुई अंदर भागी। सन्नाटे में दिल खराज चीख के साथ सब अंधेरे में डूबता चला गया। ऐसी क्या बीमारी थी आपकी बेटी को? क्या इनका दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं था? ऐसा कुछ नहीं इंस्पेक्टर साहब, हमारी मीसा तो बिल्कुल ठीक थी। कॉलेज जाती थी, पढ़ती थी, नॉर्मल थी। सैफ साहब मुर्दा आवाज में बोले। एक बात समझ नहीं आई, आपके घर में बेलचा कहाँ से आया? मकतूला के वालिदैन का यही कहना है इनकी बेटी को बेलचे से मारा गया है। पोस्टमार्टम इनके वालिदैन ने होने नहीं दिया। इन्हें अपनी बेटी के मुजरिम और गवाह यही हैं। कहीं ऐसा तो नहीं आपने अपनी बेटी को खुद मार दिया हो? इंस्पेक्टर मशकूक नज़रों से देखता पूछने लगा। हम इतने बगैरत नहीं हैं, लेकिन आपकी बेटी ने सबूत दिया है। सैफ साहब अपनी कज़न को कत्ल करके खुद को पंखे में तार डालकर अपने आप को मार डाला। आप इस बारे में क्या कहेंगे? देखें, हमें कुछ नहीं पता। वो कुछ दिनों से पुरअसरार हरकतें कर रही थी। मुझे लगा ऐसा कोई मसला नहीं है, लेकिन मैं गलत थी। इसके दिमाग में जाने क्या चल रहा था। सैफ साहब अपनी बीवी को गुस्से और सदमे में देख रहे थे। काश तू उसकी तरफ से इतनी लापरवाही न बरतती तो शायद कुछ आज ऐसा न होता। वक्त की रफ्तार इतनी तेजी से चलती रही, मीसा के खुद को मार लेने से केस नहीं हो सका। हाँ, इतना जरूर हुआ, मर्ता के इसके बारे में बताई गई बातों से लोग मीसा को पागल समझने लगे, तो कुछ लोग मीसा की पुरअसरार हरकतों का सुनकर इस पर कोई आसेब होगा ऐसी बातें करने लगे। मर्ता बेगम को एक पल करार नहीं आता। डाइनिंग टेबल के गिर्द बैठे सब खामोशी से खाना खा रहे थे। साथ की मौत और मीसा की खुदकुशी सुनकर इनका बेटा एक हफ्ते के लिए बीवी बच्चों के साथ आकर 4 दिन रहकर वापस चला गया था। सैफ, अचानक असद साहब ने अपने भाई को मुखातिब किया। जी कहें। जो हुआ इसमें किसी का कसूर नहीं था। लोग क्या कहते हैं क्या नहीं, इससे कोई फायदा नहीं है। ना मेरी साथ वापस आ सकती है, ना ही मीसा। इसलिए मैंने कल ही किरना को अपने फैसले से आगाह कर दिया था, और तुम दोनों का जानना भी जरूरी है। असद साहब ठहर ठहर कर बोल रहे थे। सब इनकी तरफ मुतवज्जे थे। जब मीसा के कमरे से बिन बिनाहट के बाद दरवाजे के नीचे से खून बहता हुआ बाहर निकल रहा था। मैंने एक घर देखा है। हम 2 दिन बाद शिफ्ट हो रहे हैं। असद भाई, मेरी बात अभी मुकम्मल नहीं हुई। असद साहब ने हाथ उठाकर सैफ साहब से कहा। मेरा मतलब है हम चारों। मुझे वहशत होती है घर से। अब ऐसा लगता है इर्द गिर्द बहुत सी मखलूक हमारे साथ इस घर में रह रही हैं। तुम्हारा क्या ख्याल है? असद ने कहकर मर्ता और सैफ को देखा। किरना बेगम के रोंगटे खड़े हो गए। कल ही तो रात को किसी चीज के चिबाने की आवाज से आंख खुली थी। लाउंज में देखने गई तो मीसा के कमरे का पूरा दरवाजा खुला था, अंदर लाइट चल रही थी। अचानक लॉन्च का टीवी ऑन हो गया। किरना बेगम जो कमरे को देख रही थी, टीवी खुलने पर खौफ से अपने कमरे में जाकर दोबारा लेट गईं। 1 महीने बाद गेट खोलकर वो आदमी के पीछे चलने लगी। इर्द गिर्द औरतें दीवार के साथ लगी बेंचों पर बैठी अपनी बारी का इंतजार कर रही थीं, जबकि वो कुछ नोट साथ चलते आदमी को देखकर पहले जा रही थीं।
कमरे में दाखिल होते ही नीम अंधेरे में अगरबत्तियों की खुशबू ने पूरे कमरे को अपने हसार में लिया हुआ था। जगह जगह मोमबत्तियां लगी हुई थीं जो अंधेरे को कम करने का बाइस बन रही थीं। आओ, कैसे आना हुआ? कमरे में अधेड़ उम्र आदमी की आवाज गूंजी जो जमीन पर बैठा काले चोले में अपने लंबे लंबे बालों को फैलाए खोपड़ियां रखे बैठा था। लकड़ी का जेवर अंगूठियां सजाए कुछ पढ़ता, सुरमे लगी आंखों को इस पर मरकूज किए देख रहा था। वो चलती हुई इस आदमी के सामने जमीन पर बैठी। मुझे मालूम हो चुका है, तुम्हारा रास्ता अब साफ है, आदमी ने इसके बैठते ही कहा जो खामोशी से इस आदमी को देख रही थी, जो आज एक भयानक शक्ल का लग रहा था। किरना बेगम का दिल किया काश वो इसे भी मार दें। कैसा काम? आपने कहा था लड़की पागल हो जाएगी, पर इस पागल लड़की ने मेरी बेटी को जान से मार डाला और खुद भी मर गई, जबकि आपने कहा था आपका जादू कभी नाकाम नहीं होता। फिर ऐसा क्यों हुआ? मुझे अफसोस हुआ, लड़की पर जिन आशिक हो गया था, अपने साथ ले गया इसे। बाकी जो तुम्हारी बेटी के साथ हुआ जरूर इस शरारती जिन ने किया होगा, इसने सपाट लहजे में कहा। ये कैसा काला जादू था? एक जिन आपके काबू में नहीं रहा। मैं कितनी उम्मीद से आई थी, इस लड़की को पागल खाने भिजवा दूंगी ताकि मेरी बेटी को सब देखें, पसंद करें, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। इस आग में मेरी बेटी जल गई। किरना बेगम रोते हुए कह रही थीं, फिर आंसू पोंछकर पर्स से 40,000 रुपये निकालकर इस शख्स को दिए जो ललचाई हुई नजरों से पैसे देख रहा था। चलती हूँ। किरना बेगम काम के बाद के पैसे देने आई थी। शायद वो ना देती अगर वो अपना मुर्शद ना पीछे लगवाता, जो पैसे ना देने का सुनकर धमकी देने लगा था। किरना बेगम के निकलते ही इस आदमी ने किसी आदमी को बुलाया। जी बाबा, इस औरत को दोबारा यहाँ आने मत देना, कहीं अपनी बेटी के गम में आकर हमारे हलक में ही ना फंस जाए। आदमी पैसे की गड्डी को सूंघता एक नोट इसे देकर बोला, जो शैतानियत से मुस्कुराकर सर हिलाकर बाहर निकल गया। कुछ भी नहीं चाहा था, बस अपनी औलाद की खुशियों के लिए गलत रास्ता ही तो चुना था, जिस रास्ते ने सबसे पहले इसकी औलाद को ही खा लिया। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को दबा दें।